मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे जानवरों एवं पक्षियों के नाम। जानवरों के नाम आपने कौन कौन से जानवर देखे हैं बताइए मुझे। देखिए, मैंने देखा है घोड़ा। हम कैसे लिखेंगे बच्चों? घोड़ा, बाघ, हाथी, शेर, हिरन। शेर के बाद हम क्या लिख? हिरन, जिराफ, लोमड़ी, और कौन सा देखा है बच्चों आपने? ऊंट। बच्चों, लोमड़ी कैसी होती है? बहुत चालाक होती है ना, बहुत ज़्यादा चालाक होती है। फिर हम लिखते हैं क्या? ऊंट। ऊंट की सवारी किसी ने की है? ऊंट देखे हैं? अच्छा, चलिए मुझे बताना कमेंट करके कि ऊंट कहाँ ज़्यादा मिलते हैं। ठीक है। और ऊंट को और क्या कहते हैं? कहाँ का जहाज कहते हैं? रेगिस्तान का। वेरी नाइस। अब हम लिखेंगे भालू। और बताएं। जेब्रा। जेब्रा यानी जिराफ हो गया। ठीक है। और गाय। फिर कुत्ता। और बिल्ली। ठीक है बच्चों, आप देखिए मेरे साथ इस चीज़ का रिवीजन कीजिए। जानवरों के नाम का करेंगे। घोड़ा, बाघ, हाथी, शेर, हिरन, जिराफ, लोमड़ी, ऊंट, भालू, गाय, कुत्ता, बिल्ली। ठीक है। अब हम पक्षियों के नाम करेंगे। चलिए बच्चों, आप लिखते हैं पक्षियों के नाम। राइट। देखिए, लिखेंगे हम मोर। क्या लिखेंगे बच्चों? मोर। मोर पता है हमारा राष्ट्रीय पक्षी है, जानते हैं ना आप लोग? ठीक। फिर है आपका तोता। तोता। ठीक है। फिर नेक्स्ट लिखेंगे बच्चों कबूतर। क बू, ऊ की मात्रा त और र। ये एक घरेलू पक्षी है ना? फिर कोयल। को य ल, कोयल। ठीक है। कैसा है? कोयल है। उल्लू। फिर बतख। कोयल कैसा गाती है पता है आपको? मीठा, है ना? और उल्लू रात को जागता है, तभी कहते हैं ना, क्या उल्लू की तरह जाग रहे हो, सो जाओ। फिर है बतख। बतख पानी में तैरती है। बतख। ठीक। फिर हंस।
हम क्या लिखेंगे? हंस। हंस। हंस कैसा होता है? वाइट रंग का, बहुत सुंदर पक्षी होता है। ठीक। फिर चील। ठीक है। फिर और हम क्या लिखेंगे? चील के बाद और क्या देखते हैं हम? गौरैया। क्या देखते हैं? मैंने तो गौरैया भी देखी है, आप लोगों ने देखी है? गौरैया। ठीक बच्चों, दिख रहा है गौरैया। फिर हम और क्या देखते हैं? उल्लू देखते हैं, बतख देखते हैं, कोयल देखते हैं। और गिद्ध देखते हैं। क्या देखते हैं? गिद्ध, है ना? और बुलबुल। एक थी बुलबुल। फिर मैना, है ना? बुलबुल के साथ मैना। ठीक। अब हम इन्हें सबको लर्न करेंगे। चलिए मेरे साथ लर्न करिए। मोर, तोता, कबूतर, कोयल, उल्लू, बतख, हंस, चील, गौरैया, गिद्ध, बुलबुल, मैना। हमने इतने सारे क्या सीखे? पक्षियों के और जानवरों के नाम। ठीक है, आप बच्चों इसे याद कर लें। जो आप इसे ज़रूर याद कर लेना, ये आपके बहुत काम की चीज़ है। इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना। बाय बाय एंड सी यू, टेक केयर।